बर तेरे भगत ने स्कूल की टाल कर दी, मंदिर की टाल कर दी, लेकिन कदे इस ग्राउंड की टाल नहीं करी। एक सपना है बाबा इंडियन आर्मी का, देखा है कद पूरा करेगा। मैं 10वीं कर रहा मैडम, तू पढ़ाई करे से बीए की, तू भरा बैंक के फार्म यार तैयारी कर रहा टीए की। किस्मत न चाली यह बात बर्दाश्त हो जाएगी, बाकी मेहनत में कमी थी यह बात कभी नहीं उठेगी। और चिंता मत कर माँ, पूरा अंगा लगा दूंगा, तेरी आस नहीं टूटेगी। अरे पूरा अंगा लगा रहा हूँ दौड़ में, अरे एनसीसी सर्टिफिकेट ले रहा ग्रेड में। और बोले बाबा चाहिए ना मेरे भाई, तो अगली बार दिखवा 26 जनवरी परेड में। नू देख कर ना से यार मेरे पे मानू सू इब्बे मेरी मंजिल थोड़ी दूर है, तो कौन सा हार मान के बैठ गया यार मैं, मने एक दिन जाना जरूर से। सुबह की गहरी नींद में सब सो रहे हैं और हम लोग आ गए दौड़ लगाने। ऐसे देख लोग बोलते हैं कि पागल है साले, कभी भी ग्राउंड पे दौड़ लगाने चले जाते हैं। तो उनको बोल रहा हूँ, अरे भाई जोश होना चाहिए, एक बार तुमको मेहनत की ना पूछो मेरे भाई, इबका तो रात ने फोन की लाइट चसा रेस मारी है। फिजिकल होना ना होना किस्मत की बात है, बाकी इबका थारे भाई की 5 डेड की तैयारी है। इन थोरिया का शौक कौन है मेरे भाई, ये दिन रात रेस मारे हैं, इनकी रीस ना हुआ लडले, ये एक 25-25 साड़ी पेश तारे हैं। जय हिंद। लाडले थम तो ना धो कर हो सजे दजे, हमने तो आर्मी की तैयारी करनी है भाई, हम उठ ले 3 बजे। एक भाई बोला तू के सौदा खावे है, तेरा क्यों कर टाइम टूटा है। मगारे लाडले सपने में रस्सा उठता दिखा है, अपने आप टाइम टूटा है। कितनी परीक्षा ले होगा बाबा, हमारी किस्मत क्यों नहीं लिखता। वो तो मैं 6 फटका बना दिया, पर तना मैं भी नहीं दिखता। एक भाई नू बोलिया तू कोच की तैयारी करे है, तेरी हाइट क्या कौन है। मका लाडले क्या होया, जाइट छोटी है, ये मेहनत ना छोड़ा, टीएम उतर जाएंगे। पहली पड़ोस के घर में बात चला कर दी, आखि छोरे दा दूर रहो, यू छोरा ठीक नहीं है। हर ही पड़ोस के घर में नू बात चल रही है, आग उस पर कुछ सीख ले, वो भी तो छोरा है। रेबे से किस्मत माड़ी है, छोरा मेहनत में पड़ता ढीला ना, और जाना पड़ेगा फौज में, क्योंकि नाता मारे कराया और करोड़ा का मारे किला ना। टाइम आने दो माँ, हाँ टाइम आने दो माँ, पानी में भी आग लगा दूंगा। और जो लोग आज हंस रहे हैं तेरे इस लाडले पर, माँ तेरी कसम उनसे भी सलाम ठुकवा दूंगा। माँ की डांटे और बाबू की गाड़े, छोरा मेहनत करने लग गया, छोड़ के सारी बेफालतू की आड़े।